तो हेलो फ्रेंड्स, ये है TVS स्पोर्ट्स जो कि अपने को मिलती है 110 सीसी के इंजन के साथ में, 110 सीसी के कर्व वेट के साथ में। तो इस गाड़ी के अंदर आपको 10 लीटर का फ्यूल टैंक मिल जाता है जो कि है काफ़ी अच्छा देने वाला माइलेज की बात करें तो 65 प्लस का माइलेज ये गाड़ी आराम से दे देती है। उसी के साथ साथ में इसमें अपने को सेल्फ स्टार्ट का ऑप्शन मिल जाता है, अलॉय व्हील मिल जाती है। बात करें इस गाड़ी के ऑन रोड प्राइसिंग की तो लगभग 70,000 रुपये के करीब ये गाड़ी अपने को मिल जाती है। इसी की सेगमेंट की बात करें तो अपने को HF डीलक्स है और TVS की सिटी 110 अपने को मिल जाती है, क्योंकि पहले सिटी 100 के नाम से आती थी, वो भी बंद हो चुकी है। तो सबसे सस्ती गाड़ी अपने को यही एक देखने को मिलती है।